अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। आज आई हुई हमारे पास रेंज रोवर इवोक 2018। इसके अंदर मसला ये आ रहा है कि स्टार्टिंग में आरपीएम अप डाउन कर रही है, चलते हुए मिसिंग भी करती है और आरपीएम भी अप डाउन करती है। ये देखें आप, आरपीएम अप डाउन करती है। कस्टमर ने 2-3 जगह से चेक करवाया लेकिन उसकी समझ में नहीं आ रही, तो अभी हम इसको चेक करते हैं, स्कैनर लगाते हैं इसके अंदर, देखेंगे क्या मसला आ रहा है। हम सिर्फ इसका इंजन सेलेक्ट करेंगे, पीसीएम, ईसीएम, इंटर, रीड फोल्ड कोड करेंगे, लूज कम्युनिकेशन विद गियर शिफ्ट कंट्रोल मॉड्यूल, वेरिएबल कूलेंट पंप, परफॉर्मेंस स्टक, ऑफ एक्चुएटर स्टक, ओपन। ये जो कोड आ रहा है ना, इसका मसला आ रहा है। ये देखें, आइडल कंट्रोल सिस्टम आरपीएम हायर देन एक्सपेक्टेड, नो सब टाइप इंफॉर्मेशन पेंडिंग, ये इसका मसला आ रहा है। P0507। तो अभी इसको देखते हैं क्या मसला है, क्यों कर रही है। ये बेसिकली जो आता है ना, ऑयल सेपरेटर की वजह से आता है। वो मैं आपको दिखाता हूँ कहाँ लगा हुआ होता है। यहाँ इसका ऑयल सेपरेटर लगा हुआ था, आपको दिखाता हूँ। ये इसका ऑयल सेपरेटर है। तो यहाँ इसका एक पर्दा होता है, डायफ्राम होता है, जो करता है पूरा से करते हुए रहे। अब इसको खोल के देखेंगे क्या मसला है इसके अंदर। इसको अभी हम खोल रहे हैं, खोल के आपको दिखाते हैं क्या मसला है इसके अंदर। ये इसके दो पाइप हैं, ये निकालना है, इधर से ये निकालना है, ये इधर के बोर्ड लगे हुए हैं। माजिद, 17 की चाबी दो। हाँ,
ये देखिए ये ऑयल सेपरेटर है। अब इसको हम हटा के देखते हैं, इसको खोलेंगे फिर आपको दिखाएंगे। देखिए ये हमने खोल लिया है, ये देखें ये पूरा फटा हुआ है ब्लैक कलर में। इसकी वजह से ना पूरी गाड़ी आरपीएम अप एंड डाउन कर रही है। तो ये भी इसकी चेंज करेंगे, उसके बाद इंशाल्लाह स्टार्ट करके आपको दिखाएंगे।